जय श्री महाकाल संतो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि भगवान शिव को पाने का सबसे सरल उपाय। क्यों उनको भोला कहा जाता है? क्योंकि अपने प्रेम से चढ़ाए गए उनको एक बेल पत्र, अपने प्रेम से चढ़ाया गया एक पुष्प भी काफ़ी है भगवान शिव को पाने के लिए। देवों के देव महादेव की कृपा पाने का इससे सरल उपाय और कोई नहीं है। आप अपने मन की जोत जगाएं और ईश्वर को, शिव को बस एक फूल अर्पित कर दें, एक बेल पत्र अर्पित कर दें। उससे भी वे आपकी सारी कामनाएं पूर्ण करेंगे। ओम नमः शिवाय। जय श्री महाकाल।